अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होगे, ठीक ठाक होगे, फिट फाट हो गए फ्रेंड। फिर एक नई वीडियो के साथ, और जो कि इस वक्त मैं आपको एक प्योर सोजत में एक फ़ीमेल दिखा रहा हूँ। माशाल्लाह बहुत प्यारी बच्ची है, आप देख सकते हो। तकरीबन 2 महीने की है ये, और बहुत अच्छी क्वालिटी में मेरे पास आज ही आई है। और सबसे अच्छी बात है कि ये मुंबई की पैदाइश है। इसका गला पट्टी देख सकते हो, बकरी होके इसकी गला पट्टी आप देख सकते हो। क्या है, बकरी होके इसकी गला पट्टी आप देख लीजिए। वो फुल एक्टिविटी में बांध के रखा हूँ मैंने, तो बहुत भागती है। और एकदम पिंक स्किन में फ्रेंड, पिंक स्किन में। इसकी माँ को मैं दिखा दूँ, देखो ये इसकी माँ है, मुंडी में इसकी औलाद है ये। इसका बाप अच्छा बाल वाला था सोजत में, तो वो हिसाब से इसको बाल है, आप देख सकते हो, बफ वगैरह है। और बहुत एकदम एक्टिविटी है। ढाई महीना उम्र होगी, 2.5-3 महीना। आप क्वालिटी वगैरह देख सकते हो। ये इसकी माँ है। ये मेरा नया लॉट आया था आज का, और ये 2 फीमेल और है, ये देख सकते हो। ये बड़ी वाली फीमेल एक भी देना नहीं है, इसके हमको ब्रीडिंग सेटअप लगाना है। ये बच्चा मैं दे दूंगा आपको। खूर देख सकते हो, मार्वल खूर में आप देख सकते हो, सब खूर इसके मार्वल है। और ये बहुत बफ वाला है, बाल वाली सोजत है, ठीक है। बहुत प्यारी बच्ची है, अगर किसी को चाहिए तो कांटेक्ट करें। 6000 रुपये इसका प्राइस मैंने कोट किया हूँ, ठीक है। पिंक स्किन में फीमेल है, बकरी है। बकरियों का शौक़ माशाल्लाह आज की तादाद में काफ़ी चल रहा है, तो बकरियों की डिमांड ज़्यादा थी। जिस किसी को भी चाहिए मुझसे कांटेक्ट करें। मेरा फार्म मुंबई में है, मैं ऑल इंडिया डिलीवरी करता हूँ। डिलीवरी चार्जेस आपको अलग से पे करना होगा। मेरा नंबर आपको मिल जाएगा, ये देख सकते हो इसकी एक्टिविटी। माशाल्लाह बहुत प्यारी बच्ची है, ठीक है। किसी को चाहिए तो कांटेक्ट करो। 6000 रुपया इसका प्राइस है। ओके फ्रेंड, तो बाय। आप लोग अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़। फिर मिलेंगे अगले वीडियो।